कहाँ गए हो तुम? पालमपुर हिमाचल सर। हाँ, तो तुम भी आर्मी फैमिली से हो गए जिमी की तरह? नो सर, मेरे पेरेंट्स टीचर्स हैं सर। इट्स इंटरेस्टिंग। यूजुअली इस तरह की बहादुरी खानदानी होती है। बेगे पार्डन सर, लेकिन एक टीचर का बेटा भी दिलेर आर्मी ऑफिसर बन सकता है सर। फौजी फौजी होता है सर, कहीं भी पैदा हो सकता है। कोई भाई बहन? 2 बड़ी बहन और एक भाई है सर। तुम्हारे भाई ने आर्मी ज्वाइन नहीं की? नो सर। It would have been great अगर तुम जैसे तो होते। Two daredevils, brave Batra brothers serving the country.